हिमालय की अनंत ऊंचाइयों को नापता पर्वतारोही और अनजान सफर पर निकला खुद से अनजान राही। ढूंढते हैं तो अपनी मौजूदगी का वजूद, वजूद जो उसके भीतर तो है पर बाहर नहीं आता, और वजूद जो गंगा सा संगम तो है पर खुद की पहचान नहीं पाता। ये अनंत की ऊंचाइयाँ और ये अनंत का सफ़र, ये अनंत की ऊंचाइयाँ और ये अनंत का सफ़र वो वजूद देते हैं जो भागीरथी और अलकनंदा जैसे संगम में कहीं घुल मिल जाता है बाहरी दुनिया और उसके लोगों में। तलाशने तराशने अपनी अलकनंदा और मंदाकिनी पहुंचना होता उसके उद्गम पर। हिमालय में एक ही चोटी पर चमकते सूर्य और चंद्र, हिमालय में एक ही चोटी पर चमकते सूर्य और चंद्र जवाब देते हमारी दोहरी मानसिकताओं का। हिमालय में एक ही चोटी पर चमकते सूर्य और चंद्र जवाब देते हमारी दोहरी मानसिकताओं का। दुर्गम रास्ते गहरी घाटियाँ और अपने मद में चूर बहती नदियाँ, दुर्गम रास्ते गहरी घाटियाँ और अपने मद में चूर बहती नदियाँ बताती हमारी जटिल बेड़ियाँ, दुर्गम रास्ते गहरी घाटियाँ और अपने मद में चूर बहती नदियाँ बताती हमारी जटिल बेड़ियाँ। ये अनंत की ऊंचाइयाँ और ये अनंत का सफ़र, ये अनंत की ऊंचाइयाँ और ये अनंत का सफ़र जवाब देते हमारी जटिल बेड़ियों का। बादलों से घिरे पहाड़ और उनके सिर पर चमकता सूरज, बादलों से घिरे पहाड़ और उनके सर पर चमकता सूरज बताता है नकारात्मक माहौल में खुद को ऊपर उठाना। बादलों से घिरे पहाड़ और उनके सर पर चमकता सूरज बताता है नकारात्मक माहौल में खुद को ऊपर उठना। प्रकृति को जीतने की ये अभिप्सा ये लालसा, प्रकृति को जीतने की ये लालसा ये अभिप्सा प्रकृति का वंदन करके ही पाई जा सकती है। प्रकृति को ये जीतने की लालसा ये अभिप्सा प्रकृति का वंदन प्रकृति का नमन करके ही पाई जा सकती है, और खुद को जीतने की भी ये लालसा खुद का अभिवंदन करके ही पाई जा सकती है। प्रकृति को जीतने की ये लालसा ये अभिप्सा प्रकृति का वंदन करके ही पाई जा सकती है, और खुद को जीतने की ये लालसा खुद का अभिवंदन करके ही पाई जा सकती है। खुद पर जीत करने के बाद हम भी वो रोशनी बन जाएंगे, खुद पर जीत करने के बाद हम भी वो रोशनी बन जाएंगे जो घने बादलों के बीच ढके पहाड़ों पर भी अपनी सुनहरी लालिमा फैलाएंगे।